कोरोना संक्रमण को लेकर छत्तीसगढ़ में विशेष सतर्कता बरती जा रही है। इसी के तहत अब सर्दी, खांसी और सांस संबंधी बीमारी के सभी मरीजों की जांच अनिवार्य रूप से की जाएगी। सीएम भूपेश बघेल ने सभी जिलों में ऐसे मरीजों का स्वास्थ्य परीक्षण करने के निर्देश दिए हैं। इससे प्रदेश में कोरोना संक्रमण को फैलने से रोकने में मदद मिलेगी। इसके साथ ही स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को फिजिकल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन करते हुए जांच को सर्वोच्च प्राथमिकता से करने के लिए कहा गया है।